चुनैद बगदादी रम के एक मुरीद का किस्सा आता है मशहूर है किताबों में लिखा है कि एक मुरीद था वो हज़रत के पास आया जाया करता था फिर उसने आना जाना बंद कर दिया कुछ अर्सा गुज़र गया तो हज़रत ने देखा वो फ़ला बंदा नहीं आ रहा तो उसको कासिद भेजा कि भाई क्या हुआ आप आ नहीं रहे खैरियत है तबीयत ठीक है तो जब कासिद वहाँ गया तो उसने कहा कि जी जाओ शेख को कहो कि मैं तो माशाल्लाह पहुंच गया हूँ मुकाम पे अब मुझे शेख की जरूरत नहीं है इस वास्ते है कि जब मैं जिक्र शुरू करता हूँ तो मुझे तो जन्नत नज़र आती है मैं जन्नत की सैर करता हूँ और घूमता हूँ फिरता हूँ तो अब तो मैं तो साहब मुकाम हो गया हूँ तो अब मुझे शेख की हाजत ही नहीं जो था अब मेरा सफ़र तय हो गया तो शेख साहब को बोलो कि ना सलाम तो वो जो शादी थे वो वापस गए हज़रत को बताया कि हज़रत वो तो ऐसा ऐसा कह रहे हैं तो हज़रत ने कहा अच्छा अच्छा उसको जाके बस ये कह देना कि अगली बार जब वो जन्नत कैसे सैर कर रहा हो तो लाहौल वाला कुतः अल अजीम पढ़ ले उन्होंने जाके बता दिया उसको कि भाई ये पैगाम हजरत ने दिया है हाँ ठीक है ठीक है ठीक है जाओ वो तो समझ आता ना मैं तो कहीं बड़ा पहुंच गया तो अगली बार जो उसने वही देखा कि उसको बाकायदा घोड़े बग्घियाँ लेने आए हैं उसमें बैठा है और जन्नत की सैर कर रहा है फिर उसको इस कैफ़ियत में ख़्याल आया वो शेख ने कहा था लाहौला वाला कुआतः अल्लाजीम ले ले पढ़ लेना तो मैं पढ़ लेता हूँ तो जैसे ही उसने लाहौल वाला कुआता पढ़ा तो वो सारा नज़ारा ख़त्म हो गया वो जिसको आज कहेंगे ना वर्चुअल रियलिटी वो सारी हकीकत ज़ाहिर हो गई वो कूड़े के डब्बे पे बैठा था और आस पास कुत्ते और चूहे फिर रहे थे तो उसको उस उसराक हुआ हो हो मैं तो किस धोखे में पड़ा हुआ था और फिर जाके वो वापस तोहबा तय हुआ मगर ये शैतानी इस्तराज भी होता है बाजुत शैतान भी इस की चीज़ें करता है हमारे एक साथी है वो पाकिस्तान से बाहर है तो वो हज़रत ने उनके बैद तो हज़रत से हैं मगर सलूक हज़रत ने मेरे ज़िम्मे लगा दिया था कि उनका तय करवा दें तो मेरे से रबे में थे तो एक दो दफ़ा उन्होंने बताया कि जी मैं जब ऐसा मुराकबा करता हूँ तो जन्त आ जाते हैं और बड़ी अकीदत करते हैं और ये और वो और फलान डमकान और कहते हैं हज़रत आपका ये हज़रत आपका ये तो पता नहीं मुझे कुछ शर् सदर नहीं हुआ और मैंने भी उनको यही बुज़ुर्गों का टोटका बता दिया मैंने कहा मौलाना ये आप अगली बार जो है ना लाहौल पढ़ लेना तो उनका भी आया मैसेज हज़रत मैंने जब लाहौल पढ़ी तो वो वो जो इतनी आओ भगत कर रहे थे सब कहानियाँ देते हुए भाग गए शैतानी इसत दराज भी होता है यहाँ एक और ना है देखो शेख कितना ज़रूरी है वरना हाँ पर हम अपने तौर पर इन कैफियात पर ही खुश हो रहे होते हैं तो बहरहाल बात यहाँ से चल रही थी कि जब ये कशफ व करामात से आदमी फिर भी ये इम्तहान होता उसका और वो इस पर नहीं इतफ़ा करता और आगे चलता है फिर अल्लाह पाक अपने इनाम उस पर खेल देते हैं यूरिस्वानी और हर लाइन से ख़ुशी और सेहत और हर चीज़ मगर जो तालब हकीकी होता है वो इस तरफ भी नज़र उठा के नहीं देखता इस तरफ भी नज़र उठा के नहीं देखता